Guys, I hope everybody is safe, and it is very interesting to make videos. The people like you has made my channel, and this is very interesting. Thank you so much for subscription, and anything, any query you can put in the channel and videos, whatever, I will, whenever I get a time, I will reply on that. So I will just have some overview that what I did into my earlier strategies and how I implemented my strategies. How I protect my portfolios when anybody is doing a speculation. So how to protect that portfolios, I used to put that videos into my channel. So if you see earlier, like in last month, if you see before the AGM meeting of Reliance, the Reliance was quoting almost around 2250 level. It was in between that, in between 2200 level to 22500 level or 22250 level. So in that case, what happened is that suddenly after AGM meeting, the expectation was very high, but it was not delivered as per requirement, because it is a future plan, right? So the whenever you see in the market, suddenly any stock, if any expectation doesn't happen, then it comes down. So that was the main reason, and it suddenly came down to almost 2050 ka level. So if you see, 200 points was broken after the AGM meeting. So people was highing, who bought at a lower level, they booked a profit at a higher level. So at that time, previous month I made a July month ka strategy in June month. So I bought a 2200 ka call option, then I simultaneously made a butterfly strategy by making a 2400 ka call option. I sold 4 lots, and to protect that I made 2600. So if you see the break even, it was in between 2200 and in between 2550. So this was my range where I was thinking that it will not go back, but suddenly it went down like 200 points. I need to protect, right? So how to protect that? Whenever I implement any call strategy, I simultaneously implement the put strategy also, because suddenly if somebody has not implemented, then it will make a loss to them, because now the Reliance, it will not touch 2200 level. It is quoting almost around 2130 level, okay, because it came down to 2040 level. Suddenly it came down almost 200 points. So what I did is, I simultaneously bought the put option, then 2300 ka, you can see like 2300 ka put option I bought, okay, and to protect that, I made again butterfly of 2200 ka put option. I sold two lots of put option, and simultaneously I protected with this one 2100 ka put option, okay. So what was happening is that Reliance was going up, going down, going up, going down. So now I made a range in between 2000 to 2550 this July, but it was not bouncing back. So when it comes down, no guys, you need to understand that how to protect the portfolio. I made the put strategy, okay. So when it will close in between this cycle, like if you see like 2300 ka or 2100 ke put option ke andar agar band ho jata hai, theek hai, so you will not make a much loss, because you, whatever loss you will make in call option, which you made a butterfly, this will protect you by hedging the portfolio. But agar niche jata hai to aur kya, theek hai, usko kaise protect karna hai. To jab niche ja raha tha, so I bought a call option of 2100, okay, and simultaneously I sold 2120. Agar aap iska time value dekhoge August ka, it has a intrinsic value as well as time value in the premium, okay. So if you see 2120 ka July mein sell karta hun, to iski break even kitni aa rahi thi. I sold at 75. So it is break even comes to like 2200 level, okay. तो क्या होता guys, जब भी एक मेरे बोलने का मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं आपने ये protect किया portfolio, ये मतलब जो level था आपको 2100 से लेके 2500 का level आपने protect किया, ठीक है. But अगर और नीचे जाने के बाद अगर Reliance ऊपर जाता है, तो you will not make anything, right? So that reason मैंने ये August का call option नीचे पे लिया था,
और उसको साइमल्टेनियसली मैंने 2120 का कॉल ऑप्शन जुलाई का सेल किया था, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, आई विल मेक यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम डूइंग। दैट 2100 का कॉल ऑप्शन विच आई बॉट एट 121, ओके, इट बाउंस बैक, इट इज़ कोटिंग ऑलमोस्ट अराउंड 108 लेवल, ओके। तो साइमल्टेनियसली अगर आप जब इसको हेज करते हो और ये 2200 के अगर अंदर बंद हो जाता है तो इसका जो इंट्रेंसिक वैल्यू है ये ऑलमोस्ट 150-160 के लेवल पे चलता रहेगा, क्योंकि टाइम वैल्यू भी उसके पास है, ओके, इंट्रेंसिक वैल्यू भी है, ठीक है, एज पर मार्केट वॉलेटिलिटी, तो वो जल्दी गिरेगा नहीं, ठीक है। तो अगर एक गिर जाता है, सपोज गिर जाता है, तो यू हैव अ प्रोटेक्शन स्ट्रेटेजी डैट आपको जो जुलाई का मैंने ये सेल किया था ना ये वाला, ठीक है, अगर गिर जाता है तो यहाँ का आपको प्रॉफिट 2400 का कॉल ऑप्शन पूरा बुक करके आपको 2300 के कॉल ऑप्शन में सेल करना पड़ेगा, और यहाँ का आपने 2600 का कॉल ऑप्शन को बुक करके आपको 2500 में बाय करना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या कर रहे हो गाइस, जैसे जैसे मार्केट नीचे जा रहा है, ओके, या रिलायंस नीचे जा रहा है, आप अपने पोर्टफोलियो को सही तरीके से प्रोटेक्ट कर रहे हैं, दैट इज़ इम्पोर्टेंट थिंग। अगर ये आप समझ गए ना कि किस तरह से प्रोटेक्ट करना है, तो यू विल नेवर मेक अ लॉस इनटू मार्केट। देखो थोड़ा बहुत तो रिस्क मार्केट में होता है, ओके, माय मेन पॉइंट इज दैट वेन एवर यू विल डू अ ट्रेडिंग इनटू मार्केट, यू अंडरस्टैंड द रिस्क एपेटाइट ऑफ द मार्केट एंड हाउ टू प्रोटेक्ट। अभी देखिए ये मैंने जो नीचे वाला लिया है, अगर 2100 का कॉल ऑप्शन आप देखिए, जो मैंने 108 का 21 में लिया, 121 में, और अगर ये एक एग्जांपल ले लो, अगर 12120 की तरह के बंद हो जाता है तो मेरे को तो 70 रुपया पूरा प्रॉफिट में आ जाएगा, 80 रुपया तो मुझे आ जाएगा, और ये कहीं ना कहीं अगर गिर के अगर सपोज 70 रुपया भी हो जाता है तो आई विल -120 -80, सो आई विल एनी हाउ मेक 40 रुपीज़, राइट। सो आई कैन बुक दिस प्रॉफिट्स एंड ऊपर का मैं देखूंगा, ऊपर का जो मेरा ब्रेक इवन है उसको मैं नीचे लेके आऊँगा, ठीक है। तो क्या होता है गाइस, आप उसको सही तरीके से मैनेज अगर करोगे पोर्टफोलियो को, मार्केट जितना भी नीचे जाता है उस हिसाब से आप प्रोटेक्ट करो पोर्टफोलियो को, सही तरीके से ट्रेड करो और सही मैनेज करो। अल्टीमेट इसमें अंडरस्टैंडिंग ये है कि आपकी जो रिस्क लेवल है वो आपको 10-15% के अंदर, जो अगर मार्केट गिरता है या ऊपर जाता है तो ये ब्रेक इवन जैसे जैसे नीचे जाता है वैसे वैसे आपको नीचे लेना पड़ता है आपकी रिस्क को कम करने के लिए, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि आपको उसमें थोड़ा बहुत तो लॉस होता ही है अगर आप सही तरीके से उसको मैनेज नहीं करोगे तो, पर अगर आप समझ के काम करोगे, मैंने ये नीचे का क्यों बनाया, अगर ये अगर ऊपर चला जाएगा तो आई विल मेक अ प्रॉफिट इन ऑगस्ट एंड एज वेल एज दिस इज़ अ प्रोबेबिलिटी डेट ये मेरा 2200 का ब्रेक इवन है तो तब तक आएगा तो मैं यहाँ पे प्रॉफिट बना लूँगा। और यहाँ पे देखिए अगर ये पुट के अंदर आके बंद हो जाता है, यहाँ पे देखिए अगर 2300 और 2100 के बंद है इधर भी मुझे पैसा आएगा, और ये अगर ब्रेक इवन के करीब में आके बंद हो गया, क्योंकि मैंने 2300 का कॉल ऑप्शन यहाँ पे देखिए मैंने देखो 2200 का कॉल ऑप्शन बाई किया है, तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर ये 2200 के ऊपर थोड़ा भी बंद होता है तो कहीं ना कहीं मैं तीनों प्रॉफिट में स्ट्रेटेजी में निकलूँगा प्रॉफिट में, ओके। इसका मेरा पॉइंट क्या था कि अगर मेरी स्ट्रेटेजी सही हुई तो ये स्ट्रेटेजी में आई कैन मेक मोर देन 70,000 रुपीज़। अल्टीमेटली इसमें रिस्क जो रहता है ना गाइज, आपको उसको सही तरीके से हेज करना पड़ता है। अगर आप मार्केट जैसे जैसे नीचे जा रहा है वैसे वैसे अगर प्रॉफिट को प्रॉपरली बुक करके अगर प्रॉपरली एक स्ट्रैटेजी बनाते जाओगे तभी आपको पैसा मिलेगा। अगर आप रुक गए वहाँ पे कि हाँ इसमें ये बनेगा तो आपको पैसा नहीं बनने वाला, ठीक है। और अल्टीमेटली गाइस मैं ये बता देता हूँ, जब जो भी मैं वीडियोस अपलोड करता हूँ, मेक श्योर डैट दिस इज़ नॉट फॉर एनी स्पेक्यूलेशन नॉर फॉर अ ट्रेडिंग पर्पस और दिस इज़ नॉट समथिंग लाइक यू नीड टू बाय एंड होल्ड और समथिंग। इट इज़ ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस, द पीपल हु अंडरस्टैंड दिस इज़ समथिंग लाइक फॉर एजुकेशनल पर्पस एंड यू डोंट नीड टू गो इन अ एग्रेसिव वे इन दिस। ओके, थैंक यू सो मच।